सुजुकी एक्सेस 125। अगर आपका गाड़ी में टाइमिंग चेन इशू है तो एक्सेस का टाइमिंग चेन का गाइड नया वाला जो है वो कुछ इस तरीके का है, जो कि पूरा परफेक्ट फिट होता है और टाइमिंग चेन का साउंड पूरा बंद कर देता है। अगर आपका पुराना मॉडल है तो आपको ये टाइमिंग चेन गाइड ज़रूर रिप्लेस करके ये वाला टाइमिंग चेन गाइड लगाना चाहिए। और इसका ये है पार्ट नंबर, देख लीजिए 1281139J000 टेंशनर कैम चेन, MRP 83।